मुंबई की बारिश ने कई शॉपों को स्विमिंग पूल बना दिया और लोग उसमें मजे को कूदने लगे। लेकिन अगले ही दिन कई लोग बीमार पड़ गए और एक रिपोर्ट के मुताबिक एक व्यक्ति की मौत हो गई लेप्टोस्पाइरोसिस के कारण। याद रखिए, बाहर का पानी सिर्फ बारिश का पानी नहीं होता। इसमें कई नलों की गंदे पानी, सीवेज, बैक्टीरिया और कई खतरनाक संक्रमण भी मिले होते हैं। एक पल की मस्ती कई दिनों की बीमारी बन सकती है। इसीलिए बाहर के पानी में उतरने से पहले 2 बार सोचिए जरूर। वायरल वीडियो से ज्यादा जरूरी है आपकी सेहत।